गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू रिवाइज आवर फर्स्ट चैप्टर दैट इज द एग्रीकल्चर प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट ऑफ द क्रॉप्स। लुक ओवर हियर, एग्रीकल्चर द ब्रांच ऑफ साइंस बायोलॉजी विच डील्स विद द ग्रोइंग ऑफ द प्लांट्स एनिमल्स इज नोन एज एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर टर्म अराइज फ्रॉम द अगेयर लैटिन वर्ड, अगेयर मीन्स अ फील्ड और सेकेंड वन कल्चर मीन्स ग्रोविंग, कल्चर करना। नाउ द एग्रीकल्चर कंसिस्ट थ्री ब्रांचेज, एग्रोनॉमी ग्रोविंग एंड इम्प्रूविंग द क्रॉप यील्ड, नई नई टेक्निक्स लाना एग्रोनॉमी, ग्रोविंग ऑफ द वेजिटेबल्स फ्रूट इज नॉन एज हॉर्टिकल्चर, द ग्रोविंग ऑफ एनिमल्स फॉर देयर फॉर आर बेनिफिट्स नॉन एज एनिमल हजबेंड्री एनिमल्स। राइट, नाउ लुक ओवर हियर, व्हेन सेम काइंड ऑफ द प्लांट्स ग्रोन एट लार्ज स्केल सच नॉन एज क्रॉप्स, लार्ज स्केल the crops may be of different types on the basis of their usage, oil crops, mustard, groundnut, fiber crops, cotton, jute, sun, hemp, whatever it is, right, like this food grains known as cereals, wheat, rice, maize, right, these are the fruit crops. Now you can understand better. Now on the basis of season in which they are sown, known as three crops: kharif, rabi and zaid crops. Kharif crops sown during the rainy season, May, June, July, and they are harvested during the September, October. This is the their harvested October, November, this is their harvested season. Now, rabi crops, these are harvested during the October, November and sown during the October, November and harvested after the winter season. So, these are winter crops, these are rainy crops. Summer crops, so rabi crops, winter crops. After ending of the winter, February, March, they are harvested. Wheat, gram, pea, mustard are the examples of the rabi crops. Kharif crops need large amount of the water, like the rice, maize, cotton, pulses, these are the kharif crops. Now zaid crops, there is a just after harvesting the rabi crops and before kharif crops, there is the our agriculture field is empty. In time we use to growing cucumber, watermelon, muskmelon, pumpkin, these are known as zaid crops. Got it? Now agriculture practice involve number one preparation of soil, plowing, loosening of the soil, and it makes the layer up and down, minerals jo niche chale jaate hain wo wapas upar aa jayenge. In this way, it is the loosening of soil, it has a number of advantages, its roots can grow easily, right, it improve water holding capacity, microorganisms can grow well in such kind of the soil. Second one, leveling, making a level so that water can spread easily, irrigation can easily and spread uniformly. This is the leveling.
In case of leveling, the large big chunks of the soil particles can be broken down. Now, second step is the manuring. Continuously growing of the plants, causing the nutrient deficient soil, and it need addition of the extra nutrition. This is known as manuring. Manuring is also, in case of manuring, we use also chemical fertilizers. Manure do not having specific nutrient, chemical fertilizers having specific in the nutrient. ये सारे के सारे nutrient यहाँ पर मिल जाते हैं. It improves soil texture, it improves microflora, right? Microorganisms. So manure are more advantageous than the fertilizers. Fertilizers, excessive fertilizers causing the acidity in soil, and because these are made up of chemicals in the factories, these are harmful for the microorganisms, and in long term they make acidic soil. Soil infertile. So types of manures. Number one, compost manure. जो भी हमारे animal excreta है, plant excreta, dried leaves, these are known as compost. When these buried in the soil, they due to decomposition of by the microorganisms, they improve the soil fertility. Second one, vermicomposting. When worms, earthworm involved into the compost, known as vermicomposting. Farmyard manure, and farmyard manure include animal excreta, the husk, stubs, जो भी यहाँ पर बच जाते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, बाद में they mix into the soil and improve soil fertility by decomposition. Last one, green manure. Some legume plants can be grown, like the guar, a number of the plants like this one, and they mulch. उसके बाद प्लोइंग कर देंगे, मतलब वो मल्च हो जाएंगे, मिट्टी के अंदर मिल जाएंगे. Now students, look, next practice is the sowing the seeds. Seeds can be sown with the hands by broadcasting method. Traditional broadcasting method, most of the seeds eaten by the birds and by the animals, squirrel, rats. Second one, traditional method, traditional tools. Some tools are used to putting the seeds at proper depth. The seed drill is the modern technique. In this, it is the easy. ट्रैक्टर में हम लोग एक सीड ड्रिलर लगा देंगे, अब ये यहाँ पर लाइन से सबको डालता जाएगा प्रॉपर स्पेस पर, प्रॉपर डेप्थ पर, राइट. सो सीड ड्रिल इज द मॉडर्न एंड बेस्ट टेक्निक. नेक्स्ट वन, इरिगेशन. सप्लाई द वॉटर टू द क्रॉप्स इज नोन एज इरिगेशन. इरिगेशन कैन बी ट्रेडिशनल मेथड्स, राहत, मोद, बड़े बड़े व्हील होते थे, वो यहाँ पर ऐसे चलते रहते थे और वो हमारे यानी जो पानी होता था बाहर कुएं से बाहर निकलता रहता था, हमारे पॉन्ड से पानी बाहर आता रहता था. बट नाउडेज मॉडर्न टेक्निक्स, स्प्रिंकल करना, हमारे यहाँ जैसे गार्डन में भी स्प्रिंकल होता है. नेक्स्ट वन, ड्रिप बाय ड्रिप, ड्रॉप ड्रिप टेक्निक्स, ड्रिप इरीगेशन, पाइपलाइन लगा देंगे, अब यहां पर ये बूंद बूंद, ड्रॉप बाय ड्रॉप रूट्स को पानी मिलता रहेगा. दीज आर मोर एडवांटेजियस. वाई? बिकॉज देर इज नो लॉस ऑफ वाटर. कम से कम पानी में ज्यादा क्रॉपिंग, हम ज्यादा इरिगेशन हम लोग कर पाएंगे. नेक्स्ट वन, क्रॉप प्रोडक्शन प्रोटेक्शन मैनेजमेंट. क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, वीडिंग. Actually, the some unwanted plants grown along with the our main crops, so we need to remove them because these plants compete with our main crop for the sunlight, water, food. सारा सारा food तो ये ले लेंगे, फिर हमारी crop कैसे production, crop production फिर affected हो जाएगा. So we need to remove them. Mechanical हाथ से उखाड़ दें, uproot कर दें, या खुरपी से use कर दें. सेकेंड वन, केमिकल. कुछ वी कैन यूज सम केमिकल्स लाइक द 2,4-D, मेटाक्लोर, डेलापोन. नेक्स्ट वन, बायोलॉजिकल मेथड. वी कैन यूज सम इंसेक्ट्स
animals which feed upon especially the wheats only. Next one, pesticides. We can use chemical pesticides, biopesticides to kill the rats, rabbits, which are pests which destroy our crops, insects. Insects are insecticide or rodents are rodenticide. These are pesticides. Now, अब ये हमारी क्रॉप जो है पानी भी दे दिया, सब कुछ दे दिया, अब बड़े हो गए हैं. नाउ इट इज द टाइम टू हार्वेस्ट ऑब्टेनिंग द मैच्योर क्रॉप्स. दिस इज द हार्वेस्टिंग ऑफ द क्रॉप्स. हार्वेस्टिंग कैन बी डन बाय हैंड्स. कटिंग कर देते थे, बंडल बना लेंगे. और नाउ सेपरेशन ऑफ द फूड ग्रेन्स फ्रॉम द हार्वेस्टेड क्रॉप इज नोन एज थ्रेसिंग. अब थ्रेसिंग के बाद में अब फूड ग्रेन बाहर निकल गए, बट दिस फूड ग्रेन हैविंग अ नंबर ऑफ इम्प्योरिटीज ऑफ द हस्क चाफ. द रिमूवल ऑफ द हस्क एंड चाफ फ्रॉम द फूड ग्रेन इज नोन एज विनोविंग. दीज आर द ट्रेडिशनल मेथड, बट राइट नाउ अड इज वी यूज थ्रेसर. वी यूज अ कंबाइन हार्वेस्टर. कंबाइन हार्वेस्टर क्या करेगा, कटिंग भी करेगा, विनोविंग भी करेगा, थ्रेसिंग भी करेगा. कंप्लीट फूड ग्रेन्स विल बी सेपरेट. कंबाइन हार्वेस्टर लास्ट प्रोसेस स्टोरेज ऑफ द फूड ग्रेन्स. नाउ स्टूडेंट्स लुक, द क्रॉप प्रोडक्शन इज नॉट सफिशियंट. क्रॉप प्रोड्यूस करना ही सफिशियंट नहीं है. वी नीड टू इंप्रूव क्रॉप प्रोडक्शन मेथड. नंबर वन, क्रॉप रोटेशन. इफ यू ग्रोविंग क्रॉप सेम काइंड ऑफ द क्रॉप इन द सेम फील्ड, अल्टीमेटली द सॉइल बिकम न्यूट्रिएंट डेफिशिएंट. अल्टीमेटली सॉइल भी खराब हो जाएगी, क्रॉप प्रोडक्शन काफी रिड्यूस होता जाएगा. सो वी नीड टू रोटेट द क्रॉप्स. कुछ पर्टिकुलर क्रॉप्स को एक के बाद एक सीजन के बाद, जब भी कभी वीट लगा दिया, कभी ग्राम लगा दिया, कभी कुछ और लगा दिया, कभी कुछ और लगा दिया. दिस इज नोन एज क्रॉप रोटेशन. इन द क्रॉप रोटेशन वी यूज पल्सेस ऑल्सो, बिकॉज पल्सेस एनरिच आर सॉइल विद द नाइट्रोजन, राइजोबियम, सिम्बायोटिक बैक्टीरिया. नेक्स्ट वन, मिक्स्ड क्रॉपिंग. ग्रोविंग ऑफ द क्रॉप्स इन द सेम फील्ड बट डिफरेंट क्रॉप्स इन द सेम फील्ड एट सेम टाइम. एक ही टाइम पर यहां पर वीट लगा दिया, थोड़ा सा जगह छोड़ा, दूसरी रो हमने, चार रो हमने किसके लगा दिया, ग्राम के लगा दिया, फिर वापस वीट लगा दिया. इन दिस वे दिस प्रैक्टिस इज द इंश्योरेंस इंश्योर द क्रॉप प्रोडक्शन. कभी वीट की क्रॉप खराब हो गई कोई बात नहीं, चना तो तैयार है, कुछ और खराब होगा, कुछ और क्रॉप तैयार है. दिस इज द मिक्स्ड क्रॉपिंग. इट इज द इंश्योर मॉडर्न टेक्निक एंड इंश्योर द प्रिवेंट द लॉस. हम लोग एकदम से खत्म नहीं होंगे, कुछ तो ग्रो होगा ही सही. नेक्स्ट वन, फील्ड फेलो. इट इज द ओल्ड टेक्निक. जब हमारा खेत जो होता था फॉर एग्रीकल्चर फार्म, प्रोडक्शन करना बंद हो गया, काफी कम प्रोडक्शन हुआ, तो वी लीव द एग्रीकल्चर फार्म फॉर वन सीजन, वन ईयर, टू ईयर्स, कुछ नहीं लगाएंगे. नहीं तो क्या होगा, सम वीड्स ग्रो ओवर देयर, अपने आप ग्रो होंगे और अपने आप वहां पर वो मिक्स हो जाएंगे इन द सॉइल. अल्टीमेटली इट इंक्रीज द सॉइल फर्टिलिटी, बट इट इज द ओल्ड टेक्निक. वी कांट यूज दिस वन बाय यूजिंग द मैन्योर एंड सम एडवांस टेक्निक देयर. नाउ हाई यील्डिंग वेराइटीज. हाई यील्डिंग वेराइटीज, दिस इज द टेक्निक इज ऑल्सो नोन एज हाइब्रिडाइजेशन. वट वी डू इन दिस प्रोसेस, सपोज वी नीड, वी हैविंग सम प्लांट्स डिजीज रेजिस्टेंट, बट डिजीज रेजिस्टेंट दे कैन ग्रो विदाउट वॉटर. इन ज्यादा पानी हो गया तब भी जी लेंगे, कम पानी हो गया तब भी जी लेंगे, तो उन पर कोई फर्क नहीं पड़ा, ग्रोथ अच्छे करेंगे. बट दीज आर नॉट हाईली यील्डिंग. ये हाई यील्डिंग नहीं है. सेकेंड, जो हाई यील्ड होता है दे आर डिजीज रेजिस्टेंट. दे डू नॉट हैव डिजीज रेजिस्टेंट. कोई भी बीमारी लग जाएगी, अल्टीमेटली दे डिस्ट्रॉय. सो
we use two or three characters and breed them, उनके बीच में ब्रीडिंग करवा देंगे, आर्टिफिशियल ब्रीडिंग, एंड दिस इज आर्टिफिशियल ब्रीडिंग इज नोन एज हाइब्रिडाइजेशन. हाइब्रिडाइजेशन इज अ टेक्निक ऑफ ब्रीडिंग ऑफ द प्लांट्स ऑफ द डिजायर्ड कैरेक्टर्स. हमने क्या किया, एक तरफ डिजेस्टेंट ले लिया, एक तरफ हाई एल्डिंग ले लिया, अब इन दोनों की ब्रीडिंग करवाया. जो इनकी बच्चे होंगे, जो इनकी प्रोजेनी होगी, दिस प्रोजेनी हैविंग बोथ काइंड ऑफ द कैरेक्टर्स. इन दिस वे वी ऑब्टेन द डिजेस्टेंट एज वेल एज हाई एल्डिंग वेराइटीज. दिस इज द हाइब्रिडाइजेशन. दिस हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक इम्प्रूव आर प्रोडक्शन एबिलिटी इन अर्ली 1960s 70s, राइट, एंड इट वॉज नेम्ड एज द ग्रीन रिवोल्यूशन, राइट. ग्रीन रिवोल्यूशन फादर नॉट फादर ऑफ द ग्रीन रिवोल्यूशन नॉर्मन बोरलॉग, राइट. सो इन हाई एल्डिंग टेक्निक हाइब्रिडाइजेशन हाउ कैन वी डू. नंबर वन, कुछ प्लांट जिनको हमें मेल की तरह यूज करना है, कुछ प्लांट्स जिन्हें हमें मेल की तरह यूज करना है, या फीमेल, या यू करें कुछ प्लांट्स को हम फीमेल की तरह यूज करेंगे. जिन प्लांट्स को हमें फीमेल की तरह यूज करना है उनके फ्लावर्स का क्या करेंगे, स्टेमन, यू नो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन स्टेमन, उनके स्टेमन हम लोग कट कर देंगे. तो दिस इज कटिंग ऑफ स्टेमन इज नोन एज ई मैस्क्यूलेशन. अब यहां पर कुछ जिसको हम लोग यहां पर स्प्रे करना चाहें पोलन ग्रेन्स, वही पोलन ग्रेन्स पहुंचे, दूसरे पोलन ग्रेन यहां पर ना पहुंच पाए, तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, वी कवर दी स्टिग्मा विद दी बेग्स. दिस टेक्निक इज नोन एज बैगिंग. ई मैस्क्यूलेशन कटिंग ऑफ स्टेमन, बैगिंग कवरिंग दी स्टिग्मा.